अस्सलाम वालेकुम, मैं यूट्यूब फैमिली उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आप देख रहे हैं डिस्कवर एंड न्यूज़ हेल्थ चैनल। तो आज एक नई वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ। कफ़ सिरप्स का रिव्यू आपको देंगे। आज हम आपको 7 बेस्ट कफ़ सिरप जो खांसी के सिरप है उसके बारे में आपको बताएंगे। इससे पहले आपको मैं मेरे चैनल पर खांसी के सिरप जो मुख्तलिफ़ किस्म के उनकी भी आपको रिव्यू मिल जाएंगे। ये समवी प्लस जो है ना कफ़ सिरप है, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा सिरप है और ये मुख्तलिफ़ किस्म की जड़ी बूटियों से बनाया गया है। और अगर आपको बलगमी खांसी है या अगर आपको किसी भी किस्म का गले में कोई इन्फेक्शन वगैरह हो गया, कोई टॉन्सिस वगैरह हो गए, तो उसके दौरान आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। शुगर फ्री सिरप है। ख़ास तौर पे ये शुगर के जो पेशेंट होते हैं उनके लिए ये सिरप इस्तेमाल किया जाता है। और इसकी मार्केट में प्राइस की बात करें तो तकरीबन कोई 350 रुपये के करीब अब इसकी प्राइस होगी। इसके ऊपर तो पुरानी प्राइस प्रिंट है 315 रुपये, लेकिन अब ये तकरीबन कोई 350 रुपये में मार्केट में ये दस्तयाब है। और इसके बाद ये ब्रोंकोफाइन सिरप है। ये भी शुगर फ्री सिरप है, शुगर के पेशेंट्स के लिए इंतहाई बेस्ट है। और ये भी मुख्तलिफ़ किस्म की जो जड़ी बूटियाँ होती हैं उनसे इसको बनाया गया है। और इसकी मार्केट में प्राइस तकरीबन 140 रुपये है। और अब शायद इसकी प्राइस चेंज होगी, इसकी भी प्राइस बढ़ गई है, तकरीबन 160-70 रुपये इसकी प्राइस होगी। और ये वाइलिफ कप सिरप है। ये भी मुख्तलिफ़ किस्म की जड़ी बूटियों से बनाया गया है। और ये तीनों सिरप बहुत ही अच्छे हैं और बहुत ही अच्छी कंपनी के ये प्रोडक्ट हैं। आप देख सकते हैं ये भी तकरीबन इसकी मार्केट में प्राइस जो है वो 195 रुपये ये पुरानी प्राइस है। और अब इसकी भी प्राइस बढ़ गई है क्योंकि मेडिसिन की पाकिस्तान में कीमतें जो है ना रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही हैं। और ये भी खांसी के लिए, खुश्क खांसी है, अगर आपको बलगमी खांसी है तो उसके लिए ये बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। और ख़ास तौर पे जो दमे के मरीज़ होते हैं, उनको दमे की शिकायत होती है, उनको खांसी की शिकायत हो जाती है, तो उनके लिए ये इंतहाई ज़्यादा मौसर है। आप इसको जो है ना इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा ये एक और सिरप है हाइड्रिक्स डीएम। इसका जो है ना ये भी कफ सिरप है और बहुत ही अच्छा इसका रिज़ल्ट है। आप इसको भी खांसी के दौरान जो है ना इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपको एक और सिरप का रिव्यू देते हैं। ये ब्रोक्सल सिरप है। 120 ml में ये सिरप होता है और इसकी भी मार्केट में प्राइस तकरीबन कोई 140 रुपये के करीब है। और ये भी बड़ी आसानी से मार्केट में दस्तयाब होता है। 100 रुपये इसकी प्राइस है। और अब जो है ना इसकी प्राइस तकरीबन बढ़कर इसकी भी 120 रुपये के करीब हो चुकी है। और ये टुस्साफ सिरप है, कफ सिरप। ये भी बहुत अच्छी कंपनी का की प्रोडक्ट है। और उसके इसमें मुख्तलिफ़ किस्म के और भी इनके जो है ना सिरप्स आते हैं। और ये भी बड़ा मशहूर सिरप है। इसको भी आप जो है ना अगर आपको कोई दमे की शिकायत है तो उसके दौरान भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा इसका रिज़ल्ट है। ये भी शुगर फ्री जो है ना सिरप है। अगर शुगर के आप पेशेंट हैं तो उसके दौरान आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा इसका रिज़ल्ट है। बहुत ही अच्छी कंपनी की प्रोडक्ट है। इसको मैं ख़ुद भी इस्तेमाल करता हूँ। इन सिरप्स को मैं इस्तेमाल कर चुका हूँ। इनमें से सबसे जो बेस्ट है वो ये समवी प्लस सिरप है। और ये ब्रोंकोफाइन और वाइलिफ, ये तीनों जो है ना बेस्ट सिरप है अगर आपने इस्तेमाल करना है। अगर आपको बलगमी खांसी वगैरह है तो उसके दौरान जो है ना आप ये इस्तेमाल कर सकते हैं बाकी सिरप्स। और ये इसके अलावा एक और सिरप है, ये ऐसी फाइल सिरप है। ये भी अगर आपको बलगमी खांसी वगैरह है तो उसके दौरान जो है ना आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके गले में कोई एलर्जी वगैरह है तो उसके दौरान भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई इन्फेक्शन हो गया है तो उसके दौरान भी डॉक्टर इसको रिकमेंड करते हैं। और ये भी बहुत अच्छी कंपनी की प्रोडक्ट है और बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट है। ये 7 जो आपको मैंने सिरप बताए हैं ये बेस्ट सिरप है। अगर आपके गले में कोई किसी भी किस्म का कोई इन्फेक्शन हो गया है और आपको खांसी वगैरह की शिकायत है, आपको गले में कोई भी किस्म का प्रॉब्लम है, तो उसके दौरान अगर आपने कोई कफ सिरप इस्तेमाल करना है तो आप इनको इस्तेमाल कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद है तो प्यारा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आपके कमेंट से हमें हौसला अफजाई मिलती है। इंशाल्लाह बहुत जल्द एक नई वीडियो लेकर हाजिर होंगे। इसी के साथ दीजिए इजाज़त। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।